आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि इस बोर्ड में यहाँ पर एक ये सॉकेट है 6 एम्पियर का, और इसके साथ में एक स्विच है और एक ये 6 एम्पियर का स्विच है। और यहाँ पे देख रहे हैं यूएसबी कोड है, यूएसबी सॉकेट और यूएसबी सॉकेट है जिससे मोबाइल चार्ज होता है, स्पीकर भी चार्ज होता है और भी कुछ। इसका कनेक्शन अभी मैं करके दिखा रहा हूँ अभी आपको। यहाँ पे देख रहे हैं सॉकेट के साथ में एक लाल तार यहाँ पे स्विच में जुड़ा हुआ है। ऐसे ही एक लाल तार और लेंगे और इसको सॉकेट में कनेक्शन कर देंगे। ये यहाँ पे जुड़ चुका है सॉकेट में और इसको स्विच में दे देंगे। ये स्विच है, इसको स्विच में जोड़ेंगे ताकि जो स्विच ऑन करें हम तो फेस की तरह सॉकेट में आए। अब यहाँ पे दो तार है, ये न्यूट्रल है फेस, जो लाल जो है फेस का तार है और इससे स्विच को हम करते हैं सीरीज। तो पहले इस तार को यहाँ से निकालेंगे और स्विच के दूसरा बिंदु में देंगे। और फेस की लाल तार है, इससे दोनों स्विच को आपस में सीरीज करेंगे। थोड़ा सा इसको और छील लेंगे।
ये फेस की लाइट दोनों स्विच के साथ में सीरीज हो चुका है। अब बच गया न्यूट्रल। तो जैसे कि ये काला तार ये न्यूट्रल का है, इसको थोड़ा छील लेते हैं यहाँ से। मैं छील लिया हूँ। और इसके साथ जोड़ते हुए सॉकेट में देंगे। और न्यूट्रल यहाँ सॉकेट में मिल चुका है। और यहाँ से एक न्यूट्रल उठ के इस USB सॉकेट में आएगा, ताकि यहाँ से इसको न्यूट्रल मिल सके। इस बिंदु को थोड़ा सा खोलेंगे और इसमें तार लगाएंगे, ब्लैक तार न्यूट्रल का, जैसे कि ये लग रहा है, देख रहे हैं आप। अब ये हो गया तैयार। इसको अब चालू करेंगे। जैसे मैंने यहाँ से पोर्ट से लाइन दे रहा हूँ इसमें। अब इसको चेक करेंगे। अंकल ऐसा नट मिलेगा कोई? वगैरह नहीं है हमारे पास। देखिए यहाँ से एक ये नाइट LED बल्ब है, इसको मैं चेक कर रहा हूँ यहाँ से, इस फ्यूज से। ये स्विच से ये चल रहा है। ये बंद करूँगा बंद हो जाएगा, चालू करूँगा चालू हो जाएगा। अभी ये बंद है, ये चालू है। ये पॉइंट ये सॉकेट का है। वायरिंग इसका पीछे आप देख रहे हैं, एक बार फिर मैं समझा दूँगा। और दूसरा ये USB का है। यहाँ पे देख रहे हैं ये जो माउस में ये यहाँ से लाइट आ रहा है इसमें। ये जो डाटा लगा के आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं यहाँ से। अभी यहाँ मोबाइल लीक होने की वजह से मैंने माउस लगा के चेक कर रहा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।